ये गाड़ी आई है हमारे पास, सुपर स्टार। बहुत पुराना मॉडल है, 2009 का मॉडल है। इसके इंजन में मसला है हमारे बेटे किक बिल्कुल नरम हुई हुई है इसकी। आवाज़ें कैसी आ रही हैं इंजन में से, आवाज़ चेक करें। अब इसका हेड वेट खोलते हैं, हेड वेट खोल के फिर इसको देखते हैं इसके अंदर क्या मसला है। अगर हेड का मसला होगा तो हेड सही करेंगे, वरना फिर इसका इंजन खोल के आपको दिखाएंगे जो भी होगा। सही है, ओके, अल्लाह हाफ़िज़।